करीना कपूर इतनी चटोरी महिला है कि जब वो घर बैठे फोन चलाती है तो फोन में खाने की चीजें देखकर भी उन्हें खाने के लिए एक्साइटेड हो जाती है और उसी वक्त ऑर्डर करके अपने घर मंगवाने का प्लान बनाती है। वो बिरयानी से प्लेट हटाते ही उसकी खुशबू लेने लगती है और पिज्जा का एक पीस खाने की बजाय दो पीस एक साथ खाना पसंद करती है। जब करीना से किसी प्रोग्राम में उनके खाने के बारे में पूछा जाता है तो वो बिना किसी शर्म के खुलकर अपनी पसंद बताती है और खाने पीने का नाम सुनते ही उनके मुंह से पानी आ जाता है।